दोस्तों, आजकल मालवाहक जहाजों को किसी भयानक तूफान से भी ज्यादा खतरा सोमालिया के समुद्री लुटेरों से होता है। जैसा कि जहाज को कई अलग अलग देशों की सीमा से गुजरना होता है और सभी के अलग कानून होने के कारण जहाज पर हथियार रखना मुमकिन नहीं हो पाता। इसी बात का फायदा ये काले कंजर उठाते हैं। कई बार ये लुटेरे फ्रूट सब्जी विक्रेता बनकर भी जहाज के नजदीक पहुंच जाते हैं, लेकिन बढ़ते घटनाक्रमों से सभी शिप के क्रू अवेयर हो चुके हैं। खतरे का आभास होने पर क्रू मेंबर चारों तरफ कटीले तारों की फेंसिंग लगाकर हाई प्रेशर वाटर कैनन को चालू कर देते हैं ताकि मदद आने तक लुटेरों को जहाज पर चढ़ने से रोका जा सके।